एवरीवन, आई एम इनाया। आज आपको दिखाऊंगी हाउ टू मेक स्लाइम। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर करना। अगर आपको कुछ पूछना है तो आप कमेंट में मुझे कमेंट कर सकते हैं। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। उसके लिए हमें चाहिए ग्लू। आप कोई सा भी ग्लू ले सकते हैं, मैंने व्हाइट ग्लू लिया है। स्लाइम एक्टिवेटर, कोकोनट नहीं आमंड ऑयल, बॉल, स्टिक एंड कलर। तो आप जो ये आमंड ऑयल ले रहे हैं, इसकी जगह हम कोई और दूसरा ऑयल ले सकते हैं मिस इनाया? यस, कोई भी ऑयल हम यूज़ कर सकते हैं। यस। और कुछ ऑयल की जगह हम कुछ और यूज़ करना चाहें तो? आप मॉइस्चराइजर भी यूज कर सकते हैं। और आप बताइए, ये आपने ये जो स्लाइम एक्टिवेटर हमें बताया है, ये कैसे बनता है? ये आपको ना वो लेना है, क्या कहते हैं उसको, बोरिक एसिड। ओके। उसको हल्के गर्म पानी में उसको घोल लें, आधा चम्मच। और हम किसी भी बोतल में डाल सकते हैं। दिखाएंगे ज़रा आप अपना अच्छा, तो आपने मैंने इसको सैनिटाइजर के उसमें रखा। ओके, तो आपको जब भी ये यूज़ करना होता है आप बॉटल में से ले लेते हैं। वन टाइम में आपने ये बना लिया है। अब आप बताइए हमें कैसे बनाते हैं आप स्लाइम? तो सबसे पहले हमें नींबू डाल देते हैं। कितना ग्लू आप ले रहे हैं? कितना भी ले सकते हैं। जितना मतलब हमें स्लाइम बनाना है उतना ग्लू हमें। वेरी गुड। ये तो बहुत इंटरेस्टिंग सा लग रहा है। इसको बहुत बड़ा स्लाइम बनाना है तो हमें थोड़ा सा ज़्यादा। Very good. आपको पता ही ना है, हम जब छोटे थे तो ये वाले फेविकॉल से हम खेलते थे, अपने हाथ पे लगाकर ना हम इसका स्किन निकालते थे। इनफ हो गया, इतनी ही उसमें लीव इट। ओके, नो प्रॉब्लम, मम्मा विल डू। अच्छा, इसके बाद हमें डायरेक्टली ऑयल डाल देना है। कितना ऑयल डालना है? ये थोड़ी सी वो हो गई है, थोड़ी थोड़ी वो हो गई है। फिर हमें इसमें डालना है अपना फेवरेट कलर। अच्छा, जो भी कलर हमें डालना है वो डाल दें। तो आप किस कलर की बनाने वाले मिस इनाया? ऑरेंज। ऑरेंज, मतलब आपने येलो में कौन सा कलर मिलाया है? रेड। ये थोड़ी थोड़ी येलो है। आप इसमें थोड़ा रेड मिला दीजिए तो ऑरेंज हो जाएगा ये। अब ये थोड़ी थोड़ी वो हो गई है। लेकिन अभी ये स्लाइम जैसा क्यों नहीं दिख रहा? अभी जब हम इसमें एक्टिवेटर डालेंगे तब ये अच्छी दिखेगी। अच्छे से पूरा कलर मिक्स कर देना है। अच्छे से कलर मिक्स कर देना है। थोड़ा थोड़ा साइड में से रह गया है वाइट वाइट। हाँ, यही वाला। ये हो गया। ये तो पिंक बन गया। हाँ, डिफरेंट कलर, यही चाहिए था। जस्ट लाइक योर ड्रेस। नाउ आप क्या करने जा रहे हैं आप? अब मैं डालूंगी एक्टिवेटर। इसको बोरेक्स वाटर भी कहते हैं। बोरिक एसिड। कितना डाला है आपने ये? अभी पहले 2 बूंद डालकर ट्राई करते हैं। अच्छा, आपने सिर्फ अभी 2 बूंद डाला है। अगर ये नहीं होएगी अगर ये थोड़ी देर मिक्स करने के बाद नहीं होएगी तो हम इसमें और ऐड कर सकते हैं। अच्छा, आप ये डेली बनाते हो? नो, कभी कभार ही बनाती हूँ। मिक्स कर देते हैं। क्या ये बना स्लाइम? अभी अब इसमें थोड़ा सा और डाल देती हूँ। वेट, मैं आपको ओपन करके देती हूँ। कितना डालना है? बस
1 2 वाओ, ये तो बनने लग गया है। इसको मिक्स करिए आप अच्छे से। हम बहुत ज़्यादा बोरिक एसिड नहीं डालेंगे ना, धीरे स्लोली डालेंगे। कैसे पता चलता है कि ये बन गया है? जब ये पूरा बॉल को खाली कर देगा, मतलब चिपकना बंद हो जाएगा। कैसे पता चलता है कि ये बन गया है? जब ये पूरा बॉल को खाली कर देगा, मतलब चिपकना बंद हो जाएगा। ये तो ठीक होता जा रहा है एकदम। वेरी गुड, ये तो अच्छा लग रहा है। मतलब स्लोली डालना है, ये एक साथ नहीं डालना है। हाँ, एक साथ बहुत ज्यादा डाल देंगे तो ये चिकना हो जाएगा और बनेगा नहीं। ओह वाओ, ये तो पूरा बॉल को इसने छोड़ दिया है ऐसे ना। छोड़ रहा है थोड़ा थोड़ा ये। अगर आप किसी और चीज की स्लाइम बनाते हैं और अगर आपके पास ये बोली तो मैं आपको एक और तरीका दिखाऊंगी जो मैंने फोन में से देखा था बनाने का। तो मैं आपको बता दूंगी किसी दिन अगली वीडियो में, मैं आपको वो भी बताऊंगी। उसके घर में वो होता है और वो से बना भी सकते हैं। अभी आप इसी से बता दीजिए। यहीं पर बताऊं? नहीं, आप ये जो बना रहे हो पहले ये अपना फिनिश कर दीजिए, फिर नेक्स्ट वीडियो में आप वो वाला बता दीजिएगा। अभी ये आपके हाथ में चिपक रहा है ना। थोड़ा सा और बोरिक एसिड डाल लीजिए। मेरे को लगता है इसमें हमने बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं डाला है, बहुत कम ऑयल डाला है हमने इसमें, तो हम थोड़ा सा 2 बूंद और डालते हैं ऑयल, तो ये ठीक हो जाता है। हाँ ठीक है, अब मिक्स कर लेते हैं। ये बाउल को पूरा खाली कर रहा है। जब ये पूरा बाउल को अच्छे से छोड़ देगा और हमारे स्पून पे चिपक कर आ जाएगा। थोड़ा और बोरिक एसिड डाल लें क्या? ज़्यादा ही भी मत डालना बंद कर दो, नहीं तो ये पूरा उसको छोड़ नहीं पाता और चिकना हो जाता है। जब ये हमारे स्पून में चिपक कर आ जाएगा और बाउल पे इस पे गिर जाएगा तब थोड़ा सा कैंडी जैसा लग रहा है। पिंक कैंडी। पिंक कैंडी। और जब ये इसको पूरा खाली कर देगा बाउल को अच्छे से पूरा बाउल को पूरा खाली कर देगा तब तो ऐसा लग रहा है आप कुछ खाना बना रहे हो। वाह, इसने तो पूरा बॉल ऐसे छोड़ दिया है। आप थोड़ा सा और बोरिक एसिड डाल के देखो, ये ऐसे अच्छा हो जाएगा। बंद हो गया है। वेरी गुड। और इसको हाथ धोकर ही हाथ लगाना, कहीं गंदी ना हो जाए।
मतलब अगर आपने इसे बिना हैंड वॉश किए हाथ में लिया तो ये काला पड़ जाएगा ना? हाँ, थोड़ा थोड़ा पड़ जाएगा। मतलब आपके हाथों की जो गंदगी है वो इसमें चिपक जाएगी। हाँ, अगर आपकी मम्मी का फ़ोन कभी खराब हो रहा है, उसमें मिट्टी लगी हुई हो, तो इससे आप पोंछ सकते हैं। आपके पापा की गाड़ी की अगर आपकी वेस्ट हो रही हो। तो अभी इससे खेलते कैसे हैं तो बताइए आप तो बनाए जा रहे हैं कंटिन्यूसली। थोड़ा सा बोरी कैसे पाउडर डालकर। लाओ मैं आपकी हेल्प कर देती हूँ। ये बॉल तो गिर गया। मैं ज़्यादा भी नहीं डालना 2 मिनट से। ज़्यादा डालेंगे तो बनेगा नहीं। मतलब टाइट हो जाएगा ये बहुत ज़्यादा, अगर ज़्यादा डालेंगे तो। लाओ मैं आपका हेल्प करती हूँ। ये अभी आया नहीं है इसमें। ये बाउल आई थिंक ये बन गया है। आप इसे बाहर निकाल के देखो। ये हमारे बॉल पे ये हमारी स्पून पे चिपका हुआ है, मतलब ये अभी बना नहीं है। नहीं तो ये हमारे हाथ पे चिपक जाएगा। इसको किसी भी गंदी चीज़ पे नहीं रखना, तो ये खराब हो जाएगी। अगर आप इसको फेंकने वाले हो तो आप इसको रख लीजिएगा, क्योंकि अगर आपकी मम्मी का फ़ोन खराब, मतलब फ़ोन का स्क्रीन गंदी। अभी आपने बताया था, आप बार बार रिपीट कर रहे हो। आई थिंक यू नीड सम ऑयल। यस, ऑयल डालना। देखिए अब ये पूरी तरह से बन चुकी है। अब मैं आपको इस पे रख के दिखाओ। टेबल पे भी रखकर आपको बता दिया, और ये तरीका बिल्कुल सच है।